हेलो फ्रेंड्स, मैं शिवम शुक्ला आपके अपने यूट्यूब चैनल एसएससी पाठशाला में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं। कई लोगों की काफ़ी दिन से मैसेज आ रहे थे, एसएमएस आ रहे थे कि जो सर एसएसबी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल है, इसकी जो आपका 3 जनवरी को जो एग्ज़ाम हुआ था, तीन जनवरी को आपका इसका एग्ज़ाम हुआ था। ठीक है, उसमें जो मेरिट है, कट ऑफ है, वो कितनी तक जा सकती है, क्या वेटिंग लगेगी या वेटिंग नहीं लगेगी, या टाइपिंग होगी, कितने दिन बाद होगी। ठीक है, इन चीज़ों पर सारी चीज़ें आज हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। बने रहिए वीडियो में आप अंत तक सभी चीज़ें जानने के लिए। ठीक है, अब हम लोग देख लेते हैं कि सबसे पहले इसमें क्या क्या कैसी कैसी क्या क्या चीज़ें मांगी गई थी और इसके साथ कौन कौन सी वैकेंसी निकली थी। जैसे आप जानते हैं कि जो वैकेंसी थी, ये वैकेंसी करीब 2018 में निकली थी। ठीक है, 2018 में वैकेंसी ओपन हुई थी, जिसमें आपकी 7 प्रकार की वैकेंसी थी। ठीक है, जिसमें एसआई स्टाफ की थी, फीमेल एएसआई की थी, एएसआई ऑपरेशन थिएटर की थी, एएसआई डेंटल टेक्नीशियन थी, एएसआई रेडियोग्राफर थी, एएसआई स्टेनोग्राफर थी और एसएसबी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल थी। ठीक है, आज हम लोग मोस्टली इसी के बारे में बात करेंगे। तो जो बाकी जो आपको पता है कि ज़्यादातर सभी के रिजल्ट आ चुके हैं। ठीक है, अभी आपका एएसआई का भी रिजल्ट आ चुका है। ठीक है, जिनका एएसआई में था वो लोग अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। ठीक है, सिंपली उनका रिजल्ट आ चुका है। अब बात करते हैं एसएसबी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की। तो आपको पता है जो एसएसबी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल थी, उसमें टोटल पोस्ट आपकी 74 थी। ठीक है, 74 आपकी पोस्ट थी और इसमें 34 आपकी यूआर थी, यानी अनरिजर्व थी, 18 आपकी ओबीसी थी, 5 आपकी एसटी थी और 10 आपकी एससी थी और एक्स सर्विसमैन की 10 थी। अब बात करते हैं कि इसमें जो स्टेज थे वो किस प्रकार थे, कैसे थे। तो सबसे पहले आपको पता होगा इसमें फिजिकल था। ठीक है, एसएसबी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की हम लोग बात कर रहे हैं, एसएसबी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल। ठीक है, तो इसमें आपका फिजिकल था। सबसे पहला पॉइंट, जो फिजिकल था वो काफ़ी टफ था। ठीक है, जो फिजिकल था वो काफ़ी टफ था। आपने शायद देखा भी होगा कि लगभग 6 या 7 बंदे एक बैच में पास हो रहे थे। यानी अगर 50 बच्चों का बैच, 50 या 60 अप्रॉक्स बच्चों का बैच दौड़ाया जा रहा था, तो उसमें 7 या मोस्टली 10 लड़के 11 लड़के एक बैच में पास हो रहे थे। इससे ज़्यादा कोई लड़का पास नहीं हो रहा था। ठीक है, अब दूसरी बात करते हैं कि फिजिकल सबसे मेन था। ठीक है, आप उसमें बहुत काफ़ी लड़का जो था ऐसा था जिसका फिजिकल अच्छा होता है, वो लड़का फिर पहले ही, या वो जो लड़का जिसका फिजिकल अच्छा होता है वो मान लो अंदर आया। लेकिन जो लड़का पढ़ने वाला होता है, आप यकीन मानिए, जो लड़का अच्छा होता है, स्टैंडर्ड में होता है, उसका जो होता है फिजिकल वीक होता है। तो ज़्यादातर कुछ लड़के तो फिजिकल से ही बाहर हो गए। ठीक है, अब दूसरा इसमें मेन पॉइंट, जो सेकंड पॉइंट आता है, वो इसमें ये आता है कि इसमें जो एग्ज़ाम हुआ है वो काफ़ी लेट हुआ है। आपने अगर एग्ज़ाम देखा हो तो मिनिमम 1 साल, 1 ईयर से ज़्यादा हो गए। ठीक है, तब एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ। ठीक है, पिछली बार 2019 में इसका फिजिकल हुआ था, वो भी जनवरी में, और इस बार जनवरी ये आपका 21 में जो आया है, इसमें आपका जो है ये आपका हुआ है। ठीक है, तो अब हम लोग समझते हैं कि अब इसमें होता क्या है। लगभग एक से 1.5 साल हो गए थे तब आपका ये वैकेंसी में आपका क्या हुआ, एग्ज़ाम हुआ। अब बात करते हैं कि सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, फिजिकल आपका हार्ड हुआ। ठीक है, टाइम काफ़ी हो गया। अब टाइम का आपको बेनिफिट कैसे मिलेगा कि काफ़ी कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कहीं ना कहीं आपके यूपी पुलिस की वैकेंसी आई थी, रेलवे की वैकेंसी आई थी, उनमें ऑलरेडी सिलेक्ट हो चुके होंगे। ठीक है, कुछ कैंडिडेट, काफ़ी हद तक कैंडिडेट उसमें कम हो गए। फिर इसके बाद बात करते हैं एग्ज़ाम। ठीक है, एग्ज़ाम आपका ये समझिए काफ़ी टफ था। अगर आप अप्रॉक्स देखो, बच्चों के मतलब 60 अटेम्प्ट कर पा रहे थे, कुछ बच्चे 70 अटेम्प्ट कर पा रहे थे, अटेम्प्ट ही नहीं कर पा रहे थे। आपको पता है 2 फेज में एग्ज़ाम था। पेपर फर्स्ट था, ठीक है, और इसके बाद आपका क्या था, पेपर सेकंड था, पेपर सेकंड। ठीक है, तो काफ़ी बच्चे जो हैं इसमें बाहर हो रहे थे। आप ये समझो कि बच्चा काफ़ी, मतलब इतना टफ पेपर था कि मैथ्स काफ़ी बच्चे सॉल्व नहीं कर पा रहे थे। जिन बच्चों ने दिया उनको पता है कि लगभग एसएससी सीजीएल लेवल की मैथ इसमें रखी थी। ठीक है, जो काफ़ी टफ थी।
इतना किसी ने उम्मीद नहीं किया था कि इतना हार्ड एक पेपर आ सकता है एसएसबी हेड कांस्टेबल का। ठीक है, अब बात करते हैं कि इसमें जो मेरिट है, कट ऑफ है, वो कितनी जा सकती है। जो कट ऑफ है वो आपकी जो जा सकती है वो आपकी लगभग, जो जनरल की यूआर की हम बात बोल रहे हैं, यूआर की जो कट ऑफ है वो लगभग जिसके आप ये समझिए 55 से अप्रॉक्स, देखो ये अप्रॉक्सीमेटली है, कुछ कम ज़्यादा भी हो सकता है, जिसके 55 प्लस में बन रहे हैं। ठीक है, इसकी कट ऑफ वो 55 से लगाकर लगभग 65 तक इतने के बीच में ही जा सकती है, ऐसा अनुमान है। क्योंकि काफ़ी बच्चों ने एग्ज़ाम नहीं दिया है, मतलब जिनका फिजिकल भी हो गया था उन्होंने भी एग्ज़ाम नहीं दिया है। ठीक है, काफ़ी हद तक बच्चों ने एग्ज़ाम नहीं दिया है। और अगर हम बात करते हैं ओबीसी की जो है वो आपकी 50 से लगाकर 60 के बीच में जा सकती है। लगभग 5-5 नंबर आप जैसे एससी की देखें तो आपकी 45 से 55 के बीच में जा सकती है। ठीक है, एसटी की है वो आपकी इससे थोड़ा अप्रॉक्स ज़्यादा। ठीक है, लगभग इस टाइप में मेरिट कट ऑफ इसकी जा सकती है। लगभग आप ये समझिए जिसके 65 हैं, 65 प्लस बन रहा है, तो वो तो टाइपिंग की तैयारी चालू कर दीजिए। क्योंकि देखो सबसे मेन है कि आपका सिलेक्शन वो तो कट ऑफ पर ही निर्भर करता है, लेकिन आप ये समझिए कि जो इसमें एग्ज़ाम है, ठीक है, टाइपिंग है, वो उसके लिए ये मतलब ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है। तो आप अपनी टाइपिंग स्टार्ट करिए। टाइपिंग में आपको पता है 2 प्रकार से, एक इंग्लिश और एक हिंदी। ठीक है, आपने जो फॉर्म फिल करते टाइम जो भरा है इंग्लिश या हिंदी, उस पर आप चालू करिए। इंग्लिश की आपको पता है 35 और हिंदी की आपको पता है 30। ठीक है, ये टाइपिंग स्पीड है। और आप जैसे ही रिजल्ट आएगा उससे मुश्किल से आपको हो सकता है 1 या 1 मंथ या 2 मंथ्स का टाइम मिल भी जाए, तो उतने में आप यकीन मानिए टाइपिंग आपकी नहीं तैयार होगी। तो जिन्होंने एग्जाम दिया है, जिनके 65 प्लस या 55 से ऊपर बनना है, तो हमारी आप बात मानिए, आप अपनी टाइपिंग स्टार्ट करिए। ठीक है, टाइपिंग क्लियर करने के बाद तब आपका मेडिकल प्रोसेस होगा। ठीक है, आगे की जानकारी के लिए आप बने रहिएगा, चैनल के साथ जुड़िएगा और इसको चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर करिएगा। ठीक है, बेस्ट ऑफ लक, थैंक यू।